हाँ सर। हाँ बलबीर। हाँ जी सर। हाँ सर। हाँ मैं आज आ रहा हूँ विरुद्ध हुई ना वो चेक देने। हाँ सर। हाँ सर। और वो किसकी क्या समस्या क्या थी उसकी? उसकी तो छत की प्रॉब्लम थी, जो भी था, जो सोशल मीडिया में आपने देखा होगा। हाँ वो है ना, वो उसको बिस्तर बुस्तर देना पड़ेगा तुम्हें ना। कोई नहीं सर, हम बिल्कुल करेंगे, क्यों नहीं सर। नहीं मैं 3500 रुपये दूंगा ना। हाँ सर। हाँ सर। हमारा विभाग देगा 3500 रुपये। हाँ सर। हाँ पर सर। वो जो समस्या है ना उसकी जेन्युइन, हाँ सर। हाँ सर। वो उसमें खर्च होगा, ठीक है। बिल्कुल सर, बिल्कुल सर। और जयंती डांग ग्राम सभा और रंजन भाई पे है और वो गए हैं घर, अच्छा। ठीक है। हाँ सर। तो उसमें जरा देखता हूँ मैं ना, तुम वीडियो में कह रहे हो ना कि उन्होंने कुछ नहीं किया, ये नहीं किया उस टाइम ना। मैंने कब नहीं किया, मैंने कब बोला कि कब मतलब आप ये कह रहे हो कि उन्होंने करना था तो उस टाइम क्यों नहीं किया? नहीं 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 नहीं, ये चीज ठीक है, बताओ आप। सुनो मेरी बात सुनो ऐसा सर। है ना भाई साहब, सुनो अब अरे मेरे मेरी पे बात पुलिस सुनो पावर सर, है। मेरी बात सुनो। पावर जो भी हो, बताओ। पावर जो भी हो, मेरी बात सुनो सर। जो गलत है वो गलत है। जब क्या आपकी गलत वीडियो है? सुनो, जब आपकी वीडियो वायरल हुई थी सर, सुनो मेरी बात है। हम्म। ठीक है। सबसे पहले तो आप मतलब जो आपके तहसीलदार और पटारी हैं, उनको इतना पूछना है कि बलबीर जायसवाल ने कितना आपके साथ कोऑपरेट किया था। पहले आप अपना जो आपकी टीम है उनको पूछो, ठीक है सर। उस हम्म। समय आपने क्या किया, रात को 11 बजे आप मेरे को मैसेज करते हो कि जयंतवाल जी आप सुबह कल जो है कि चौकी पर जाओ, आपसे इंक्वायरी करनी है। जैसे कि मामला शांत हो चुका था, उससे हमने अरे बयान भी लिखवा यार, दिया था। पुलिस अधिकारी क्या होता है, जांच नहीं करेगा क्या? पुलिस अधिकारी जांच, तो उस दिन क्यों नहीं जांच कराई सर? तो अब करवाता हूँ ना मैं। आप करवाते हो आप? अब आईटी एक्ट में ना हाँ हाँ। मुकदमा दर्ज करता हूँ मैं ना। हाँ हाँ, अरे और सर वो करे वो सर, आप बलबीर करे। वो उधर का ना, वो चंदन, वो उनका तो थाना नहीं, एक चीज क्षेत्र है बताओ, ना। आपने मेरे ऊपर मुकदमा करना है क्या? हाँ, फेक न्यूज में करूंगा मैं। किस पे अब करोगे? कौन सा फेक न्यूज है? तुम्हारे खिलाफ तुम्हारी वीडियो पूरी भेजूंगा ना मैं डीएम साहब को। आप डीएम साहब को भेजो, उसमें साहब जितने भी पत्रकार हैं सभी देख रहे हैं उसको, क्या आप क्या बोल रहे हो बीच में? अरे सब पत्रकार, कोई नहीं पत्रकार, हमें पता है। सिद्दीकी कप्पन कप्पन सुना है केरलिया का? क्या चीज? सिद्दीकी